पता चल रहा है आपको? बस हल्की सांस लें, हल्की। जैसे अभी हमने स्पाइन एडजस्ट की है, तो आपको ऐसा लगा कि पूरी स्पाइन मेरी नीचे से ऊपर तक एडजस्ट हुई है, नीचे से ऊपर तक खींची है? हाँ जी। हाँ, ऐसा लगा आपको? जी। हाँ, तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, आप चिंता ना करें, ठीक है? दर्द आ रहा है बैठने में? नहीं आ रहा? जल्दी जल्दी चलो, तो फिर तेते लड़की हो जाए आप क्या है दौड़ दौड़ के चलो, ऐसे इतनी दूर से आई हैं आप नेपाल से, चलो तेते चलो। अच्छा, बॉडी हल्की हुई है आपकी? हल्की हुई है, यहाँ बैठे बैठे। देखिए, हम ये नेपाल से हैं, हमने इनका साइड का दिया, कौन से पैर में था? साइड का दिया है, माइग्रेन 3 साल से, और सर्वाइकल और बैक पेन, काफ़ी रिलैक्स लगा है। अच्छा लगा ये आने पे? सर ये बताइए, आराम बता रही हैं आपको, अच्छा लगा? ठीक लगा? अच्छा लगा, बहुत अच्छी। मुझे ठीक, बहुत अच्छी, ठीक हो, बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, फर्स्ट क्लास। सारे काम करना, और ये चेहरे पे जो निशान वगैरह आ गए सब खत्म हो जाएंगे। और क्या नाम, वेट भी हम कम करेंगे आपको, ठीक है? वेट भी कम होता चला जाएगा, आज के बाद में वेट कम होता चला जाएगा, बढ़ेगा नहीं है, बहुत अच्छी हो जाएंगी।